दोस्तों स्वागत है आपका अनीस हेल्थ यूट्यूब चैनल पर। और आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको तो फेंसिडिल कफ टैबलेट के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पे अगर आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ में बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए। दोस्तों फेंसिडिल कफ टैबलेट है तो एबॉट कंपनी का ब्रांड है और ये 10 गोली के पैक में मार्केट में अवेलेबल है। इसके 10 गोली के पैक की कीमत है 34 रुपीज़ एंड 27 पैसा। चलिए दोस्तों इसके यूजेस, साइड इफ़ेक्ट सब कुछ जान लेते हैं। दोस्तों फेंसिडिल टैबलेट है तो एबॉट कंपनी का ब्रांड है और कंपनी ने इसके अंदर है तो पैरासीटामोल, फेनिल्फ्यूरिन हाइड्रोक्लोराइड, कैफीन एंड डायफेनेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट फॉर्म में डाला हुआ है। इसकी अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो पैरासीटामोल 500 mg में है, फेनिल्फ्यूरिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg में, कैफीन है तो 30 mg में, डायफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड की बात करें तो 25 mg में इसमें अवेलेबल है। तो दोस्तों आइए हम इसके यूजेस और साइड इफ़ेक्ट सब कुछ जान लेते हैं। दोस्तों इसके नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि ये है तो एक कफ टैबलेट है, यानी कि खांसी के लिए इस्तेमाल की जाने वाली टैबलेट है। दोस्तों इसका इस्तेमाल है तो बलगम वाली खांसी में और सामान्य खांसी में और जो बहुत ही पुरानी खांसी है उसके अंदर किया जाता है। वैसे इसका और इस्तेमाल है तो बुखार में, सर्दी में, रनिंग नोज़ में भी किया जाता है। ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है एबॉट कंपनी का रनिंग नोज़, खांसी, ज़ुकाम, सर्दी के लिए। दोस्तों ये तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के हर इन्फेक्शन में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बदन दर्द में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, पेट दर्द में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे इसके यूजेस। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। दोस्तों इसके इस्तेमाल से आपको है तो स्किन पर रैशेस, नाउशिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है, सर चकरा सकता है, उसी के साथ साथ है तो उल्टी भी हो सकती है और दस्त लगने की शिकायत भी आपको हो सकती है। दोस्तों ये साइड इफ़ेक्ट या इसके अलावा आपको और कोई साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों आपको बता दूँ फेंसिडिल कफ टैबलेट है तो एक शेड्यूल एच ड्रग है, तो आप इसको जब भी इस्तेमाल करें तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही करें। दोस्तों इसके डोज की अगर हम बात करें तो अडल्ट पर्सन में ये एक टैबलेट दे सकते हैं, एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम में, यानी कि 2 टाइम आपको इसको देना है, 2 टाइम इन अ डे देना है। और डोसेस के सिलसिले में आप अपने डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं, उसके डॉक्टर के कहने के अनुसार आप है तो इसका डोज बढ़ा या कम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू फेंसिडिल टैबलेट के बारे में। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पे अगर आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और आप कौन सी मेडिसिन की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आपकी दुआओं में मुझे याद रखिए।